मध्य प्रदेश पर ओडिशा बरगड़ सहर 130 बोतल कोल्ड सिरप जबत होईछि। कोल्ड ड्रिप जबत होईछि। कफ सिरप जबत होईछि। बटली अंचल कोल्ड ड्रिप कफ सिरप जबत कला भुवनेश्वर एक स्वतंत्र टीम। बरगड़ सहर निगमानंद बिहार एक डिस्ट्रीब्यूटर ठारू जबत होईछि। भुवनेश्वर स्थित ड्रग्स कंट्रोलर निर्देश क्रमे यह चढ़ऊ होता। तमिलनाडु बरगड़ सहर को कोल्ड ड्रिप कफ सिरप आसीथिबा सूचना मिली। जबत 130 बोतल कोल्ड ड्रिप कफ सिरप मध्यरु 4 बोतल कोल्ड ड्रिप कफ सिरप परीक्षा पई पठाजिबो। अन्य 126 बोतल कोल्ड ड्रिप कफ सिरप कोर्ट रे प्रोड्यूस कराजिबो बोली असिस्टेंट ड्रग्स कंट्रोलर डॉक्टर सुदर्शन विश्वाल सूचना दैछन्ति। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप सेवन करी मध्य प्रदेश रे 11 रु अधिक शिशुंक मृत्यु नहीं अभियोग होइतिला। 4 वर्षरु कम बयसर शिशुंकु कोल्ड ड्रिप कफ सिरप सेवन करिबा पई बारण करिसन्ति सरकार। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप मध्य प्रदेश रे किछि डेथ करछि चिल्ड्रेन मानको सेही कफ सिरप ए जगह सप्लाई हेतला। हमें कंप्लीटली से स्टॉक गुडा सीज कलु। सीज करे लेखा लेखि चली जेडा कोर्ट रे प्रोड्यूस करा जाय। हमें गोटे जगह रे आस्थिला जे कोनोसी मार्केट को जाइनी। गोटे जगह रे इंटैक्ट थिला। हमें से जगह रे इमीडिएटली सीजर करछ। कोनोसी जगह से जाइनी स्टॉक 130 बोतल आस्थिला। हमें 4टा सैंपल कलु आ 126 हम सीजर करछ। से मैन्युफैक्चरर पाखरो सीधा बरगड़े आस्थिला। आम बरगड़ ब्यूरो हेड महेंद्र साहू जोड़ी होती आम सहित। महेंद्र खबरटी केते बेलर केते परिमाण एठी कफ सिरप जबत होईछि? देखंतु प्रवीण आज बरगड़ पई एक बड़ खबर कहले किछि अत्युक्ति हेबो नाही। कारण आपण जानि छंती कोल्ड ड्रिप कफ सिरप जहाँ मध्य प्रदेश रो 11 जन शिशु सेवन करी मृत्युवरण करिथिबा अभियोग होइतिला। एहाकु नै ओडिशा राज्य सरकार मध्य राज्य रे 4 वर्षर कम शिशु माननकु कफ ड्रिप कोल्ड कफ सिरप सेवन करिबा पई बारण करथिले। एवं भुवनेश्वर रो एक स्वतंत्र टीम जो भली भाव में संबलपुर रो मध्य किछि ऑफिसर से जगह रे थिले एवं आज बरगड़ को पहुंची थिले। बरगड़ रो विभिन्न डिस्ट्रीब्यूटर मानक पाखकु जाइतिले तदंत करितिले एवं भटली छक जो बरगड़ शहर रो भटली छक रो एक डिस्ट्रीब्यूटर को ठारू 130 बोतल ड्रग कोल्ड ड्रिप कफ सिरप जबत करिछि स्वतंत्र टीम। जदि आमे कहि परिबा जो रहिचंती भुवनेश्वर रो जो असिस्टेंट ड्रग्स कंट्रोलर रहिचंती से आसीतिले सुदर्शन विश्वाल से निजे मध्य उपस्थित थिले एवं जो बड़ी भाव में एक डिस्ट्रीब्यूटर को ठारू 130 बोतल कोल्ड ड्रिप कफ सिरप जबत करिसंती एवं अन्य कोनोसी मेडिसिन दुकान को जाई नथिबा से स्पष्टीकरण दैचंती एवं से जो 130 बोतल कोल्ड ड्रिप कफ सिरप को जबत करिसंती तन मध्यरु 4 बोतल को परीक्षा पई पठा जाईची। परीक्षा को पठा जिवो से डिस्ट्रीब्यूटर मानक पई गुटे बड़ चेतावनी कहा जाई पारे जो माने निश्चित थिबा कफ सिरप को एबे भी बिकुचंती। निश्चित भाव में जेहेतु तमिलनाडु सीधा सलग बरगड़ को कोल्ड ड्रिप कफ सिरप आसुथिबार अनुमान करथिले एवं सही घटनाक्रम जेतेबेले आसीतला एही टीम बरगड़ को आसीतिले। निश्चित भाव में सरकार को जो निर्देश रही ସେହି निर्देश को अनुपालन करिवार जरूरी होई पड़िछि। कारण ये घटना जो भली भाव में सारा देश रे चर्चार विषय होइछि। कारण अकाल रे जो जीवन 11टा शिशुंकर जीवन जाइतिला से भली अभियोग आसीतिला। निश्चित भाव में समस्त डिस्ट्रीब्यूटर हंतु मेडिसिन दुकान रहउचंती समस्ते सरकारंकर नियम को पालन करिवा जरूरी होई पड़िछि। धन्यवाद आपनको महेंद्र। अधिक सूचना पाई कलिंग टीवी रे एक्सक्लूसिव विजुअल आपण देखिबाकू पाउछंती से चढ़ऊ बेलर एवं चढ़ऊ परे परे जो अधिकारी माने तांकर जो प्रक्रिया समापन करुथिले तार दृश्य मध्य आपण एटी देखिबाकू पाउछंती। बरगड़ रो ई एक्सक्लूसिव फुटेज सामना को आसुची। आपनको धन्यवाद महेंद्र अधिक सूचना पाई।